दादी माँ के 30 घरेलू नुस्खे बहुत ही कमाल के हैं। समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर 1, खांसी से ज़्यादा परेशान हैं तो अदरक के छोटे से टुकड़े पर एक चुटकी नमक छिड़ककर दांतों के नीचे दबा लें। इससे अदरक का रस धीरे धीरे गले में जाता रहेगा। नंबर 2, अचानक अगर पेट में दर्द होने लगे तो एक गिलास गुनगुने पानी में थोड़ा सा काला नमक मिलाकर पी लें। आपको तुरंत आराम मिलेगा। नंबर 3, अगर आपके शरीर और टांगों में दर्द रहता है तो हल्के गुनगुने पानी से नहाएं। नंबर 4, गाय के दूध में थोड़ा सा जायफल पाउडर मिलाकर चेहरे पर लगाने से पिंपल्स जल्दी ही ख़त्म हो जाते हैं। नंबर 5, मिर्च का ज़्यादा सेवन करने से उम्र कम होती है। नंबर 6, हफ्ते में 2 बार शैम्पू में चीनी मिलाकर बाल धोने से डैंड्रफ की समस्या जड़ से ख़त्म हो जाएगी। नंबर 7, जो महिलाएं सुबह उठकर सबसे पहले नहाती हैं वह जल्दी बूढ़ी नहीं होती हैं। नंबर 8, हाई बीपी कंट्रोल करने के लिए 2 ग्राम मिश्री, 1 ग्राम सूखा धनिया और 1 ग्राम सर्पगंधा पीसकर पानी के साथ पी लें। नंबर 9, सूखी और कफ वाली खांसी में शहद एक रामबाण चीज़ है। रात को सोने से पहले 1 चम्मच शहद खाने से खांसी कम आती है। आयुर्वेद के अनुसार शहद में कफनाशक गुण होते हैं। नंबर 10, साबुन की जगह बेसन से चेहरा धोने से कालापन दूर होता है और स्किन में निखार आता है। नंबर 11, अगर आपके दांत पीले हो रहे हैं तो 1 चुटकी नमक में 2-3 बूंद सरसों के तेल की मिलाकर उससे दांत साफ करें। नंबर 12, पानी पीने के बाद झुकना नहीं चाहिए, इससे पानी सांस की नली में जा सकता है। नंबर 13, बासी खाना खाने से बचें, यह सेहत के लिए हानिकारक होता है। नंबर 14, जिन लोगों के फेफड़े कमज़ोर हैं तो उन्हें अजवाइन की धुनी लेनी चाहिए। नंबर 15, खांसी अगर नहीं जा रही है तो दूध में पताशे डालकर पिएं, जल्दी ही आराम मिलेगा। नंबर 16, अगर आपके पेट में दर्द और मरोड़ हो रहे हैं तो 10 ml तुलसी का रस पी लें। नंबर 17, खाली पेट ज़्यादा चाय पीने से अल्सर का खतरा बढ़ जाता है। नंबर 18, रात को सोने से पहले दूध पीने से हड्डियां बुढ़ापे तक मजबूत रहती हैं। नंबर 19, रोज़ाना 3-4 लीटर पानी पीने से गुर्दे कभी खराब नहीं होते हैं और पथरी की समस्या भी नहीं होती है। नंबर 20, ज़्यादा थूकते रहने से दिमाग कमज़ोर होता है। नंबर 21, सर्दी जुकाम होने पर 1 गिलास पानी में आधा चम्मच जीरा डालकर उबालें, फिर पानी के ठंडा होने पर घुट घुट करके पिएं, इससे छाती में जमा हुआ कफ निकल जाएगा। नंबर 22, 1 चम्मच चिरौंजी को पीसकर उसे 1 गिलास गर्म दूध में मिलाकर पीने से शरीर की कमजोरी दूर होती है। नंबर 23, अगर आप आँखों की रोशनी बढ़ाना चाहते हैं तो रोज़ सुबह हरी घास पर नंगे पैर चलें। नंबर 24, चेहरे पर इंस्टेंट ग्लो लाने के लिए 1 चम्मच बेसन में 2 चम्मच कच्चा दूध और 2 चुटकी हल्दी मिलाएं। इन चीज़ों को अच्छे से मिलाकर पेस्ट बना लें और अपने चेहरे और गर्दन पर लगाकर थोड़ी मसाज करें और 20-25 मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद चेहरे को सादे पानी से धो लें। नंबर 25, जामुन के रस में सेंधा नमक मिलाकर दिन में 2-3 बार पीने से गुर्दे की पथरी टूटकर पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है। नंबर 26, शलजम का सेवन करने से शरीर की कमजोरी दूर होती है। नंबर 27, अगर पेशाब में जलन की समस्या हो रही है तो इलायची को दही और शहद के साथ खाएं। नंबर 28, एसिडिटी की समस्या है तो संतरा खाएं। नंबर 29, कभी भी पैरों को क्रॉस करके ना बैठें, इससे आपके पैरों में रक्त संचार में रुकावट आती है, जिससे पेट दर्द और कमर दर्द का सामना करना पड़ सकता है। नंबर 30, जो महिलाएं खड़ी होकर झाड़ू लगाती हैं उनके घुटने और रीढ़ की हड्डी में जल्दी समस्या होने लगती है और उन पर बुढ़ापा जल्दी आता है।